हेलो गाइस, आज हम दिखाने जा रहे हैं सुबह का सुकून भरा माहौल और मेरे साथ है हमारी प्यारी सी गाय। देखो जरा, इसे रोज रोज सुबह सुबह पर सबसे पहले मिलती है और दिन की शुरुआत थोड़ा सा चारा खिलाते हैं ताकि दिन भर तक बनी रहे, ये हमारी एनर्जी बनी रहे, हमारे परिवार की जान है। चलते हैं आज अपने गाय के लिए चारा लाने खेत को लिए, तो तैयारी बन रहा है, चल रहे हैं खेत। ऐसी सुकून भरी सुबह आपको कैसी लगी तो चलिए बताओ कमेंट बॉक्स में आप सब। तब तक के लिए बाय।